أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي الأمي المكي المدني الأبتحي التحامي الرسول المسدد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين وخاتم النبيين مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام لابنه الحسن عليه السلام يا بني أكثر من ذكر الموت وذكر ما تهجم عليه وتفضي بعد الموت إليه حتى يأتيك وقد أخذت منه حذرك وشددت له أزرك ولا يأتيك بغتة فيبهرك. اس پہلے خطبے میں سب سے پہلے اپنے نفس کو اور سبھی حضرات کو تقوی الہی کی دعوت دیتا ہوں، اس لیے کہ تقوی الہی وہ واحد راستہ ہے جو انسان کو کامیابی اور کمال تک پہنچاتا ہے، اور وہی ایک واحد چیز ہے جو آخرت میں کام آنے والی چیز ہے. دنیا سے انسان اگر کوئی چیز لے کے جا سکتا ہے تو تقوی ہے. اگر تقوی کو دیکھا جائے تو تقوی سے جو چیز مرتبط ہے، جو انسان کو تقوی پر لے کے آتی ہے، وہ ہے انسان کو موت کے بارے میں یاد کرنا، جس کے بارے میں روایتوں میں بہت تاکید کی ہے کہ انسان موت کو یاد کرے، موت کے مراحل کو یاد کرے. اگر جب اسلام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث بے رسالت ہوئے تھے تو اس وقت رسول نے جب لوگوں کو ہدایت دی اور لوگوں کو توحید کے بارے میں بتایا تو دوسری چیز جو سب سے زیادہ اہم اور اس کی طرف بہت تاکید کی وہ تھی موت، کہ یہ زندگانی دنیا کچھ دن کے لیے ہے اور یہ ختم ہونے والی چیز ہے. اگر انبیاء الہی کو دیکھیں گے تو سارے نبیوں نے اس چیز کی طرف لوگوں کو رغبت دی ہے، لوگوں کو جو ہے ہدایت دی ہے، لوگوں کو بتایا ہے کہ انسان کو مرنا ہے، یہ دنیا ختم ہونے والی چیز ہے، آخرت اور قیامت آنے والی ہے. ہر قوم میں جو بھی اللہ نے جس کو بھی پیغمبر بنا کے بھیجا ہے، جس کو بھی نبی بنا کر کے بھیجا ہے اس قوم کی ہدایت کے لیے، انہوں نے جہاں توحید کا پیغام دیا ہے وہاں قیامت کا ضرور تذکرہ کیا ہے، یعنی جہاں پہ انسان ختم ہو جائے گا اس دنیا سے. مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یا بنی، مکتوب نمبر 31 میں، جس میں امام علی علیہ السلام نے امام حسن کو مختلف وصیتیں کی ہیں، امام نے اپنے فرزند ارجمند کو موت کے بارے میں بھی درواقع یہ میسج امام حسن کو دے رہے ہیں، لیکن امام حسن کے ذریعے سے ہم تک یہ پیغام پہنچانا چاہ رہے ہیں.
जो इमाम ने कहा है, या बुनैया अक्सर मिन ज़िक्र अल-मौत, बहुत ज़्यादा मौत को याद करो, व ज़िक्र मा तहजुमु अलैह व तुफ़्ज़ा बाद अल-मौत, और उसके बारे में याद करो जो मौत के बाद तुम्हारे साथ होने वाला है, जिसकी तरफ तुम्हें लेके जाएंगे। मौत के बाद इंसान क़यामत में हाजिर होगा, मैदान महशर में हाजिर होगा, हिसाब किताब होगा, जन्नत और जहन्नम में लेके जाएंगे। हत्ता ये अतीक वक़द अख़ज़्त मिन्हु हिज़्रक व शद्दत्त लहु अज़रक, ताकि तुम जो है जब तुम्हारे सामने आए तो तुम पूरी तरीक़े से तुम उस मौत के लिए तैयार रहो, कमर बस्ता रहो, ऐसा ना हो कि वला यातीक बग़्तन फ़यबहरक, ऐसा ना हो कि मौत अचानक आ जाए और तुम तैयार ना रहो। यानी मौत की तैयारी हमेशा रहनी चाहिए। इमाम ये फरमाना चाहते हैं, बतलाना चाहते हैं कि देखो इंसानों को, मेरे चाहने वालों को ये पैगाम पहुंचना चाहिए कि मौत के लिए हमेशा तैयार रहें, हमेशा मौत के लिए कमर बस्ता रहें। जब इंसान मौत के लिए तैयार होगा और ये जान जाएगा कि उसको किसी दिन मरना है, किसी न किसी दिन इस दुनिया से जाना है, तो उसका नतीजा बहुत अच्छा है। उसका नतीजा यह है कि इंसान दुनिया में जैसे खुदा ने उसके ज़िंदगी को मुकर्रर किया है कि ज़िंदगी गुजारनी है, इंसान वैसे ज़िंदगी गुजारेगा, फिर अपने ज़िंदगी को लगवियात में बेहुदा खर्च नहीं करेगा। इसीलिए आगे मौला फरमाते हैं, वअलम या बुनैया इन्नका इन्नमा खुलिक्त लिल आखिरत ला लिद्दुनिया। इमाम फरमाते हैं कि ए मेरे लाल, देखो तुम दुनिया के लिए खल्क नहीं हुए हो, आखिरत के लिए खल्क हुए हो। क्यों आखिरत के लिए खल्क हो, दुनिया के लिए खल्क नहीं हुए हो? क्योंकि अगर इंसान की ज़िंदगानी को देखा जाए तो इंसान की ज़िंदगानी में 6 मरहले आते हैं। इंसान सुलब पदर में होता है, सुलब पदर के बाद फिर रहम मादर में जाता है, रहम मादर से इस दुनिया में आता है, इस दुनिया से फिर कब्र में जाता है, कब्र से फिर क़यामत होती है और आखिरत में जाता है, और वहाँ पे या तो जन्नत में जाएगा उसके बाद या जहन्नम में जाएगा। तो इंसान की ये मराहिल हैं, तो आखिर जो इंसान में जा रहा है, जहाँ पे इंसान पहुँच रहा है, वो ये दुनिया नहीं है बल्कि आखिरत है, दूसरी दुनिया है। इसीलिए मौला ने फरमाया कि देखो तुम अपने को आखिरत के लिए तैयार करो, तुम दुनिया के लिए खल्क नहीं हुए हो। फिर आगे क्या फरमाते हैं, फिर फरमाते हैं वलिल फना इल्ला लिल बका, तुम फना के लिए खल्क हुए हो, बका के लिए नहीं। इस जुमले का मतलब क्या होता है? जब इमाम दुनिया के बारे में बात कर रहे हैं तो फना का मतलब इस दुनिया की बात है, यानी इस दुनिया में तुम खल्क हुए हो, तुम्हें फना होना है इस दुनिया से, इस दुनिया से तुम्हें जाना है। चूँकि दुनिया को कहा गया है दार फ़ानी, दार फ़ानी यानी वो दुनिया जो ख़त्म होने वाली है, और आखिरत तो कहा गया है दार मकर या दार बाकी, यानी वो दुनिया जो बाकी रहने वाली है। इसीलिए मौला फरमाते हैं कि तुम्हें इस दुनिया से ख़त्म होना है, तुम्हें इस दुनिया से जाना है, तुम्हें इस दुनिया से ख़त्म हो करके कहाँ जाना है, आखिरत में जाना है, चूँकि ये दुनिया दार फ़ानी है, ख़त्म होने वाली जगह है। ख़ुद क़ुरान मजीद ने भी अपनी मुख्तलिफ़ आयतों में इसकी तरफ इशारा किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहन नास इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकीम, ए इंसान तुम अपने परवरदिगार के जानिब से हो, सफ़र कर रहे हो यानी आखिरत की तरफ जा रहे हो, और एक दिन तुम उससे मुलाकात करोगे, फमुलाकी। दूसरी आयत में खुदाबंद मुताल ने इरशाद फरमाया कुल्लु मन अलैहा फान, यानी जो कुछ इस दुनिया में है सब जो है फ़ान है, फना होने वाली चीज़ है, ख़त्म होने वाली चीज़ है। इसीलिए मौला फरमा रहे हैं कि देखो जो चीज़ ख़त्म होने वाली है उसकी तरफ तुम्हारी तवज्जो नहीं होना चाहिए, बल्कि तुम्हारी तवज्जो आखिरत की तरफ होना चाहिए। फिर इमाम फरमाते हैं वलिल मौत ला लिल हयात, इस दुनिया में तुमको मौत आनी है, ये दुनिया हयात के लिए नहीं है, बाकी रहने के लिए नहीं है।
इस दुनिया में जो भी है, जो कुछ है, चाहे कितने ही ताकतवर हो, कितने ही सर्वतमंद हो, कितने ही मालदार हो, कितने ही उसका रसूख हो, लेकिन वो इस दुनिया से ख़त्म हो जाएगा। और ये कानून सब के लिए है। जब अल्लाह के हबीब न रहें तो फिर कौन रहेगा? जब ख़ुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न रहे इंसान चाहे कितने ही ज़िंदगी गुजार ले, चाहे जनाब नूह अलैहिस्सलाम की तरह उसकी ज़िंदगानी हो जाए, कितने ही उसकी लंबी उम्र हो जाए, लेकिन एक नए दिन इस दुनिया से उसको गुजरना है, इस दुनिया से जाना है उसको, और आखिरत में उसको जो है मुंतकिल होना है। जब इंसान को ये मालूम होगा कि उसको दार दुनिया से जाना है, तो उसके लिए फिर तैयारी करेगा, उसके लिए आमादगी करेगा। इसीलिए कुरान ने भी कहा, इन्नका मैयतुन व इन्नहुम मैयतून, ए रसूल आप भी इस दुनिया से जाएंगे, और इन्नहुम मैयतून, और तमाम अफराद भी इस दुनिया से जाएंगे। फिर इमाम ने फरमाया, इन्नका फी कुलअतिन व दार बुलगतिन, तुम ऐसे जगह पर हो जिस जगह से तुमको जाना है, व दार बुलगतिन, और ये जो दुनिया है ये दार बुलगा है। बुलगा का मतलब होता है ये वो जगह है जहाँ से तुम यहाँ से कुछ चीज़ें लेकर जा सकते हो, कुछ चीज़ें यहाँ से दार बुलगा यानी तोशा, ज़खीरा, ऐसे सामान जो तुम्हें जहाँ मुंतकिल होना है वहाँ के लेके जा सकते हो। अब वो कौन सी चीज़ है जिसको इंसान लेके जा सकता है? वो कुरान आवाज़ देता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व तज़व्वदु फ़इन्न खैरा ज़ादित तक्वा। इन तक्वा वो ऐसी चीज़ है जो इंसान अपने लिए ज़ाद राह के लिए लेके जा सकता है। तो कुरान की आयतों के ज़रिए से और मौला के इस कलाम के ज़रिए से हमको पता चलता है कि तनहा तरीन चीज़ जो इंसान इस दुनिया से लेके जा सकता है वो है ज़ाद व तूशा। और इस दुनिया में भी इंसान अगर इस दुनिया से जा रहा है तो ऐसा नहीं कि उसका सिलसिला ख़त्म हो गया है। इंसान चाहे तो हमेशा बाकी रह सकता है, क़यामत तक बाकी रह सकता है। भले वो इस दुनिया से चला गया है, इस दुनिया से उसको, इस दुनिया में वो ख़त्म हो गया है, मिट्टी में उसको कब्र में डाल दिया है, कब्र की मिट्टी में तब्दील हो गया है, पता नहीं चल पा रहा है कि उसका जिस्म कब था इस कब्र के अंदर। जब इंसान को कब्र में डाला जाता है तो एक दिन ऐसे आता है कि उसकी हड्डियां भी जो है मिट्टी बन जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं, कब्र में कुछ नहीं रहता है। बाज़ ऐसे अफराद हैं, ऐसे नेक और साले अफराद, या ऐसे अफराद जिनको अल्लाह कोई पैगाम के तहत उनको अल्लाह ने उनके जिस्म को जो है सही और सालिम बाकी रखा है किसी मकसद के तहत। हो सकता है मकसद ये हो ताकि आइंदा आने वाले ज़माने में देखें कि अल्लाह किस तरह से जिस्मों को ज़िंदा करता है, किस तरह से अल्लाह जिस्मों को दोबारा से जब सब कुछ ख़त्म हो जाता है अल्लाह कैसे ज़िंदा करता है, या इसलिए कि अल्लाह दिखाना चाहता है देखिए किस तरह से ऐसे अफराद हैं जो नेक और साले हैं और उनके जिस्म को भी मैंने महफूज कर लिया जाके। तब के इस दुनिया का रूल और उसूल ये है कि जिस्म को ख़त्म होना है, बर्बाद होना है, मिट्टी में तब्दील होना है, तब भी वो जिस्म बाकी है। लेकिन असल तो यह है कि इंसान के जिस्म मिट्टी बन जाएगा, इंसान ख़त्म हो जाएगा इस दुनिया में। लेकिन मैंने बताया कि इंसान चाहे तो अपने जिस्म को ख़त्म होने के बावजूद भी क़यामत तक बाकी रहे, क्योंकि जो चीज़ बाकी रहती है इंसान के आमाल हैं जो बाकी रहते हैं। अगर इंसान ने कोई ऐसी मस्जिद बनाई है जिसमें सालों साल नमाज पढ़ी जा रही है, इबादत खुदा अंजाम पा रहा है, तो इंसान बाकी है, इंसान ख़त्म कहाँ हुआ है? अगर इंसान ने ऐसे औलाद की तरबियत की है कि जिसके ज़रिए से या उसकी नस्लों में ऐसे अफराद दुनिया आए हैं, दुनिया में आए हैं जो नेक सालेह थे, जिन्होंने इस माशरे में कौम के लिए और हिदायत के लिए मुख्तलिफ काम अंजाम दिए हैं, तो इंसान मरा कहाँ है? उसको तमाम तर जितने भी वो आमाल अंजाम दे रहे हैं सब में वो शरीक है। और इसी तरह से इंसान ऐसा नहीं है कि मरने के बाद जितने उसने गुनाह अंजाम दिए हैं बस ख़त्म हो गया, ये सिलसिला क़यामत तक जाएगा, आखिरत तक जाएगा। अगर इंसान ने किसी बुराई की बुनियाद रखी है, इंसान ने ऐसे मकान बनाए हैं, ऐसे जगह बनाए हैं जहाँ से इबादत इलाही नहीं हो रही है, जहाँ से रज़ाइल
और जहाँ से फसादात फैल रहे हैं, तो जब तक वो जगह कायम है तब तक उसको भी वो फसादात में जो भी जुर्म होगा उसको भी मिलता रहेगा, उस तक पहुँचता रहेगा। इसीलिए कहा गया है मस्जिद तामीर करने के लिए क्यों इतना हुक्म दिया गया, इंसान मस्जिद तामीर करें, मदरसा तामीर करें, नए काम अंजाम दे, लोगों की मदद करें, ऐसे काम अंजाम दे जो लोगों को फ़ायदा हो, और ऐसे काम अंजाम न दे जो लोगों को नुकसान हो, जो दीन को नुकसान हो। इसलिए कि इंसान जिस्मानी तरीके से ख़त्म हो जाएगा, 50, 60, 100 साल, 80 साल ख़त्म हो जाएगा इंसान, लेकिन जो आमाल उसने अंजाम दिए हैं उसके ज़रिए से जो आमाल अंजाम पाए हैं, जिन चीज़ों की बुनियाद रखी है, उसके सवाब या एकाब उस तक पहुँचता जाएगा। तो इंसान ख़त्म नहीं होगा, इंसान तब भी बाकी है, क्योंकि उसका जिस्म मिट गया लेकिन उसकी रूह बाकी है, उसने जिस चीज़ों जिन चीज़ों की बुनियाद डाली है वो चीज़ें बाकी हैं। तो इमाम ने फरमाया वह अन्नक फरीदुल मौत अल्लज़ी ला यंजू मिन्हु हारिबुहु वला यफूतुहु तालिबुहु वला बुद्द अन्नहु मुद्रिकुहु। तुरीद कहते हैं ऐसे शख्स को जो किसी के ताकीब में रहता है, या ऐसा शिकारी जो शिकार के पीछे रहता है, हमेशा उसके कमीनगाह में रहता है कि कब ये शिकार सामने आए उसको शिकार करे। इमाम फरमाते हैं मौत ऐसा ही है, मौत जो है तुम हो सकता है मौत से गाफिल हो जाओ, लेकिन मौत तुम्हारे पीछे है, तुम्हारे ताकीब में है। और मौत कब आ जाए, जवानी में आ जाए, बचपने में आ जाए, या बुढ़ापे में आ जाए, इसका कुछ पता नहीं है। चाहे इंसान कितना ही मौत से फ़रार कर जाए, कितना ही इंसान मौत से भाग जाए, तब भी मौत इंसान को पा लेगी। चाहे इंसान, कुरान कहता है वलव कुंतुम फ़ी बुरूज मुशय्यदा, चाहे तुम मज़बूत क़िले में हो, अजीम तरीन बुर्जों में तुम क्यों ना रहो, तब भी मौत तुमको पा जाएगी और तुमको मौत आनी है। चाहे तुम कितना ही भागते रहो मौत से, लेकिन मौत एक न एक दिन तुमको पा जाएगी। अब मौत के हवाले से इंसान अगर चाहे तो बाकी रह सकता है, और इस मौत में भी अगर इंसान चाहे तो जो मौत इंसान की है उस मौत की तारीख को इंसान पीछे डाल सकता है। कैसे? अगर इंसान सिले रहमी कर रहा है, अपने कराबतदारों से मिलता है, तो रिवायत में है कि इंसान की उम्र में इजाफ़ा होता है। सिले रहमी इस कदर इंसान इस्लाम ने उसकी ताकीद की है कि इंसान अपने कराबतदारों से, अपने रिश्तेदारों से, अपने अजीज़ों से मिलता रहे, उनकी हाल चाल लेता रहे, इससे इंसान की उम्र में भी इजाफ़ा होता है। चुनांचे और मौत भी जो है इंसान से टल जाती है। शुएब इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, शुएब अकर कूकी इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के असहाब में से हैं। इमाम ने इनको फरमाया कि देखो मगरिब से एक शख्स आएगा जिसका नाम याकूब होगा, उसकी कोई ना कोई हाजत होगी, तुम उसको मेरे पास ले आना। कल कोई शख्स आएगा उसको मेरे पास ले आना। मक्के का, मक्के में है, और शुएब कहते हैं कि मैंने देखा कि एक शख्स है मेरे पास आए, और आने के बाद तवाफ़ के बाद मेरे पास आए और कहने लगे कि आपसे काम है। तो शुएब ने कहा याकूब से, कैसे मुझे पहचाना? कहा मैंने ख्वाब में देखा था और आपके बारे में ख्वाब में मुझे बताया गया था, मैंने पूछा कि शुएब कौन है, तो मुझसे बताया गया कि पहचानवाया गया कि ये हैं, मैं आपके पास आया हूँ। तो शुएब कहते हैं कि मैंने देखा कि ये समझदार शख्स लग रहे हैं, तो फिर मैंने जैसा कि इमाम ने फरमाया था उनको इमाम के पास ले आया। आने के बाद इमाम से इजाज़त तलब की, बैतुल शरफ में आए। जैसे ही बैतुल शरफ में आए तो इमाम ने उससे कहा कि कल मक्के में तुम्हारे और तुम्हारे भाई के दरमियान जो है इख्तलाफ हुआ था, बहस हुई थी, और बहस का नतीजा ये हुआ कि तुम दोनों एक दूसरे को जो है गाली और गलौज तक पहुंच गए थे, बुरा भला कहने लगे। ये हमारा तरीक़ा नहीं है। इमाम ने उसको वहाँ पर टोका, उसको डांटा, कहा हम अहले बैत और हम शियों का, हम जो मकतब अहले बैत है, हमारा तरीक़ा नहीं है कि एक दूसरे को इस तरह से पेश आएँ
और अपने भाई के साथ, अपने कराबतदारों के साथ इस तरह से पेश आएँ, और न अल्लाह ने इस चीज़ का हुक्म दिया है। इमाम ने उसको समझाया, फिर इमाम ने कहा तुम्हारी मौत जो है करीब है और तुम्हारे भाई की मौत भी। तो इमाम से पूछा उस शख्स ने, याकूब ने, कि मेरी मौत कब है। इमाम ने कहा देखो तुम्हारी मौत बहुत करीब तो थी लेकिन वो मौत टल गई जब तुमने अपने भाई से इख्तलाफ़ किया और झगड़ा किया, गाली गलौज किया, एक दूसरे से अलहदा हो गए। तुम आते आते रास्ते में तुमने मदद की, किसी ज़ईफ़ की तुमने मदद की, उस मदद की वजह से, उस हेल्प करने की वजह से तुम्हारी उम्र में इजाफ़ा हो गया। ये वाक़या गुज़रा, एक साल गुज़र गया। अगले साल जब याकूब फिर से आया तो शुएब ने उससे पूछा क्या हाल है, हाल चाल अहवाल पूछा, भाई के बारे में पूछा। तो कहा मेरे भाई उस सफ़र से, मक्के से जब वापस गए हैं तो रास्ते में तबीयत ख़राब हुई और इंतकाल हो गया। तो जैसा कि इमाम ने कहा था कि तुम्हारी मौत है, लेकिन मौत को एक नेकी के ज़रिए से उस शख्स ने जो है टाल दिया, यानी नेकियां करने की वजह से इंसान जो है मौत को टाल सकता है। और जिस शख्स के बारे में इमाम ने कहा था कि तुमने नेकी की है, वो उसके कराबतदार, रिश्तेदार, उसकी फूफी थी। चूँकि फूफी से उसने हेल्प किया, फूफी को, फूफी से मुलाकात की, हाल चाल लिया, इसलिए इस सिले रहमी की वजह से जो है वो जो मौत थी उसके ऊपर से वो मौत टल गई। तो मौत भी, इंसान मौत को टाल सकता है लेकिन सिले रहमी के ज़रिए से। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि इंसान बाज़ गुनाहों की वजह से अपनी मौत को और करीब कर देता है। तो लिहाजा हम सब को जो है मौत की याद दहानी करनी चाहिए, मौत को याद करना चाहिए, इसलिए कि मौत को जब याद करेंगे तो इंसान गफलत से दूर रहेगा, इंसान बुराइयों से दूर रहेगा। जब मौत उसके जहन में रहेगा, जब ऐसे अफराद के अंजाम कि हमारे दरमियान फला शख्स थे जिनके साथ हम उठा बैठा करते थे, नमाज में जाया करते थे, मोहल्ले में थे, वो ना रहे, किसी के यहाँ विलादत हुई, बच्चा अभी एक साल दो साल का था, उसकी मौत वाक़ हो गई, ठीक ठाक इंसान थे, कोई बीमारी भी नहीं थी, मौत वाक़ हो गई, तो इंसान जब अंजाम को देखेगा तो उसके ज़रिए से बुराई से रुक जाएगा। इसीलिए इमाम ने मफजल से कहा कि देखो इस मौत में जो अल्लाह ने डेट नहीं बताई है, तारीख नहीं बताई है कब इंसान को मरना है, यह है कि जब इंसान को, इंसान तो खुद ब खुद ऐसे ही बुराइयों की तरफ जाता है, जब उसको पता रहेगा कि मेरी मौत नहीं है तो और ज़्यादा पर्दा दरी करेगा और ज़्यादा बुराई पर उतर आएगा। यह अलग बात है कि बाज़ लोग जब उनको मौत के बारे में खौफ रहता है तो वो इस चीज़ से बाज आ जाते हैं, लेकिन अगर इंसान को खौफ नहीं रहता है और उसको पता हो कि मुझे नहीं मरना है तो इंसान गुनाह पर और उतर आएगा। तो एक फ़ायदा यही है, इंसान नेकियों की तरफ भी ज़्यादा रगबत करता है। जब इंसान को पता है कि उसको मरना है, और जैसा कि मैंने बताया कि इंसान को मरने के बाद जो है, जो इंसान ने अच्छाइयाँ अंजाम दी हैं, अगर किसी अच्छाई की बुनियाद डाली है, किसी को कुरान सिखाया है, कोई मदरसे की बुनियाद डाली है, किसी को तालीम दिया है, कोई ऐसा नेक काम किया है जो तमाम लोगों तक उसकी खूबी पहुंच रही है, तो वो मरने के बाद भी उस तक पहुंचती है। तो इंसान नेकियों में इजाफ़ा करता है और अपने आमाल को दुरुस्त करता है। तो लिहाजा हम सब की यही दुआ है कि परवरदिगार हमको ये तौफीक दे कि हम नेक आमाल अंजाम दें, हम मौत को अपने जहन में रखें जो हमारे ताकीब में है, और कभी भी इस चीज़ को फरामोश न करें कि हमको ये मौत आनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्ला लजीन आमनु व अमिलु सालिहात व तवासौ बिल हक व तवासौ बिस सब्र। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا مولانا ومولى الثقلين
جد الحسن والحسين بالقاسم وابي الزهراء محمد اللهم صل وسلم على امير المؤمنين قائد غر المحجلين علي ابن ابي طالب عليه الصلاه والسلام وعلى سيده نساء العالمين فاطمه الزهراء سلام الله عليها وعلى الحسن والحسين سيدي شباب اهل الجنه وعلى علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة القائم المنتظر اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم عجل فرجه وسهل مخرجه وجعلنا من المنتظرين اليك اس دوسرے خطبے میں بھی آپ سبھی حضرات کو اور اپنے کو تقوی الہی کی طرف دعوت دیتے ہوئے اس ہفتے کے مناسبات میں سے آنے والی 15 شوال کو 2 مناسبتیں ہیں. پہلی مناسبت یہ ہے کہ شہادت جناب حمزہ علیہ الصلاۃ والسلام ہے. اور دوسری جو ہے وفات حضرت عبد العظیم حسنی. جناب حمزہ تاریخ میں اگر کسی کا لقب سب سے پہلے پڑا ہے سید الشہداء تو وہ جناب حمزہ تھے جو جنگ احد میں سن 3 ہجری جو اسلام کی دوسری جنگ تھی اس میں شہید ہوئے. جناب حمزہ کی شخصیت جو رسول خدا کے چچا تھے ان کی ہیبت اس طرح تھی کہ تمام کفار جو ہیں ان سے خوف زدہ رہتے تھے. 2 شخصیت ایسی تھیں رسول خدا کے سپورٹ میں جن کی وجہ سے رسول خدا کو کوئی نقصان نہیں پہنچا جب تک وہ شخصیات تھیں. اور کوئی بھی مسئلہ اگر پیش آتا تھا تو کفار پہلے سوچتے تھے اور اس سوچ کی وجہ سے ان شخصیات کی وجہ سے کسی بھی قدم اٹھانے کو گھبراتے تھے. ایک جناب ابو طالب علیہ السلام اور دوسرے جناب حمزہ علیہ السلام اور دوسرے جناب حمزہ علیہ السلام. اسی لیے جناب حمزہ کی شہادت پر رسول خدا بہت زیادہ جو ہے افسوسناک ہوئے تھے اور باقاعدہ رسول نے کہا تھا کہ تمام شہداء پر رونے والے ہیں لیکن میرے چچا پر رونے والا نہیں ہے. چنانچہ جب یہ پیغام رسول کا مدینہ کی عورتوں تک پہنچا تو انہوں نے جناب حمزہ کے لیے جو ہے گریہ و زاری کی اور نوحہ و مرثیہ انہوں نے پڑھا. جناب حمزہ کی شخصیت اس قدر اہم تھی کہ جب تک وہ باقی تھے تب تک دشمن خوف زدہ رہتے تھے. اور اسی جنگ احد میں جس کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ رسول نے جو حکم دیا تھا بعض افراد کو کہ پہاڑی پر جو ہے رہیں احد کے پہاڑی پر وہاں سے نہ اترے چاہے جنگ ہم جیتیں چاہے ہم ہاریں کسی بھی صورت میں, لیکن جب لالچ اور دنیا انسان کے وجود میں آ جاتی ہے تو پھر اس کا انجام یہی ہوتا ہے کہ جس جنگ کو جیت رہے تھے اسلام جس جنگ کو جیتا ہوا تھا اس جنگ کو جو ہے ہار گیا. اور ایک درس ملا کہ جب انسان جب مسلمان رسول کے احکام کی پیروی کرے گا اللہ کے حکم کو مانے گا تو ہی کامیابی اس کو ملے گی. تو اسی وجہ سے جو بھاگے ہوئے کفار تھے جو لشکر تھی وہ واپس آئی اور اس میں جو ہے رسول خود زخمی ہو گئے تھے. رسول کے دندان مبارک شہید ہو گیا تھا, رسول کے پیشانی پر زخم تھا. دوسری مناسبت جو ہے جناب عبدالعظیم حسنی جو شہر ری میں ہیں, آپ لوگ گئے ہوں گے ایران جب گئے ہوں گے تو وہاں بھی انشاءاللہ یقیناً گئے ہوں گے زیارت کی ہوگی وہاں پہ. جناب عبدالعظیم حسنی بھی بہت عظیم شخصیت تھیں.
ان سے تقریباً 170 سے زیادہ جو ہے حدیثیں تین اماموں سے، امام رضا علیہ السلام، امام محمد تقی علیہ السلام اور امام علی النقی علیہ السلام، ان تین اماموں سے روایت نقل ہیں. ان کا سلسلہ جو ہے امام حسن مشتبہ علیہ السلام تک پہنچتا ہے. ابو القاسم عبد العظیم ابن عبداللہ ابن علی ابن حسن ابن زید ابن حسن ابن علی ابن ابی طالب، یہ سلسلہ جو ہے سلسلہ نسب ہے ان کا. یہ دو شخصیات کے وفات اور شہادت کا دن 15 شوال ہے. 17 شوال کو جنگ خندق کی مناسبت ہے. اس کے بعد کی جو مناسبت ہے 17 شوال کی ہے، جس میں سن 5 ہجری میں یہ جنگ واقع ہوئی ہے. جنگ خندق میں یوں سمجھ لیجئے کہ اسلام کے سب سے بڑی جنگ جو ہے اس وقت جنگ خندق، جس میں تمام کفر و شرک و نفاق سب جمع ہو گئے تھے اسلام کو ختم کرنے کے لیے. کفار بھی شامل تھے، منافقین بھی شامل تھے اس میں، یہودی بھی شامل تھے، یوں سمجھ تمام عالم جو ہے اسلام کو ختم کرنے کے لیے جمع تھا. 10,000 کا لشکر تھا اور اسلام لشکر اسلام میں 3,000، اور اس جنگ میں اسلام کو کامیابی اور فتح حاصل ہوئی. اور کس کے ذریعے سے؟ امام علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. جنگ خندق نے بتا دیا کہ رسول خدا کی جو اسٹریٹجک ہے، جو رسول خدا کا خدا سے جو رابطہ ہے وہ کس قدر مضبوط ہے، اور رسول کس طرح سے جو ہے ایک اتنے تمام افراد کے سامنے کون سے طریقے کو اپنائے، اور کون سے طریقے کو اپنایا رسول نے جس کی وجہ سے اس جنگ کو جیت گئے. رسول کی ذہانت اور رسول کا علم وحی سے متصل ہونا سب کے سامنے اجاگر ہو گیا. جبکہ بہت اس قدر خوف تھا اس زمانے میں اس جنگ میں کہ خود قرآن نے کہا ہے کہ تمہارے جو دل ہیں تمہارے گلے کو آ گئے تھے، تمہاری آنکھیں جو ہے خوف سے جو ہے کھلی کی کھلی رہ گئی تھیں. وحشت اور دہشت اس قدر مسلمانوں پر اس زمانے میں جنگ خندق میں آیت تھا. قرآن کی آیتیں سورہ احزاب میں یہ تمام آیتیں آپ کو ملتی ہیں. تو ان تمام خوف و خطرے کے باوجود، جبکہ بعض لوگ اس طرح سے کہہ رہے تھے اے یثرب والے مدینے والے اپنے اپنے گھروں پہ چلے جاؤ، ایسے افراد منافقین بھی جو ہے اس میں موجود تھے. یہودیوں نے جو اس سے پہلے مسلمانوں کے ساتھ بیعت کی تھی اور معاہدہ کیا تھا کہ اگر کفار حملہ کریں گے، کوئی مسلمانوں پر حملہ کرے گا تو ہم ان کا ساتھ نہیں دیں گے بلکہ آپ کے ساتھ رہیں گے، انہوں نے بھی جو ہے اس پیمان کو، اس عہد نامے کو ختم کر دیا اور مشرکین کے ساتھ ہو گئے. ان تمام حالات کو دیکھتے ہوئے قرآن نے اس لفظ کو استعمال کیا کہ خوف کے مارے کس طرح سے کیا سچویشن تھی وہاں پہ. اس کے باوجود بہترین طریقہ اپنایا، تقریباً 6 کلومیٹر تک جو ہے خندق کھودی گئی اس گہرائی کے ساتھ، اس چوڑائی کے ساتھ. کس طرح سے رسول نے مینجمنٹ کیا، افراد کو مختلف گروہوں میں تقسیم کیا، اور جنگ بھی کرنا ہے، خندق بھی کھودا ہے، یہ تمام چیزیں رسول نے مسلمانوں کے ساتھ مشورہ کیا. اس جنگ سے جو پیغامات ملتے ہیں، پہلا یہ کہ جو قرآن نے حکم دیا رسول کو کہا کہ اصحاب کے ساتھ مشورہ کریں، یعنی انسان کو اگر کوئی کام انجام دینا ہے تو انسان دوسروں سے مشورہ کرے. رسول ہوتے ہوئے قرآن کہہ رہا مشورہ کیجئے، لیکن مشورے کے ساتھ ساتھ جو ارادہ اور جو عزم ہے اللہ نے رسول کو دیا ہے. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، امور میں، کاموں میں مشورہ کرو، لیکن فَإِذَا عَزَمْتَ، جو تم نے ارادہ کر لیا تو اللہ پر توکل کرو. مشورہ کرنا ضروری ہے چاہے رسول کیوں نہ ہو. تو ایسا نہیں ہے کہ انسان دوسروں کے مشورے سے، اس کو ضرورت نہیں ہے دوسروں کے مشورہ، بلکہ انسان کو مشورہ کرنا چاہیے. دوسرا پیغام ملتا ہے اس جنگ سے کہ چاہے دشمن کتنے ہی افراد میں زیادہ ہوں، انسان کو اللہ پر توکل اور بھروسہ رکھنا چاہیے. اس جنگ میں جب بڑے بڑے جو اس زمانے کے ظالمین تھے، جو مشرکین تھے، ان کے جو بہادر افراد تھے، ان کو کس نے قلع کما کیا؟
मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इसीलिए रसूल खुदा ने कहा तमाम ईमान तमाम कुफ्र के सामने जा रहा है। इसीलिए जो फजीलतें वहाँ मौलाए कायनात की बताई कि मौलाए कायनात की एक ज़रबत यौम खंदक में अफजल मिन इबादत थकलैन, जिन्नात और इंसानों की तमाम इबादतों से कहीं ज़्यादा बाफजीलत मौलाए कायनात की एक ज़रब है यौम खंदक में। यहाँ तक कि तमाम उम्मत मुहम्मदिया की जो फजीलत है इबादत की उनसे कहीं ज़्यादा मौलाए कायनात की फजीलत रसूल ने इसी जंग में बताई। और अल्लाह पर तवक्कुल करने की वजह से अल्लाह ने उनको कामयाबी दी और जो तरीक़ा रसूल खुदा ने अपनाया था। तो हमको भी चाहिए कि चाहे जुल्म और जालिम किस कदर भी, उसके पास असलहे हों, उसके पास इम्कानात हों, उसके पास वसाइल हों, ज़रिए हों, लेकिन अगर हमारे दिल में ईमान है, खुदा पर भरोसा है, तो यकीनन खुदा हमारे लिए रास्ते को फराहम करेगा। अभी आपने देखा बर्मा में कितना जुल्म हो रहा था मुसलमानों पर, अभी बर्मा के क्या हालात हैं, जो लोग जुल्म कर रहे थे, जो अवाम लोग पर जुल्म कर रही थी, उनके हालात देखिए, खुद आपस में उलझे हुए हैं, कत्ल गारत वहाँ चल रही है। अभी आप जहाँ श्रीलंका में वहाँ पे हालात थे, यही हालात थे वहाँ पे भी, वहाँ पे भी जो है जो माइनॉरिटी थी, जो सिंफ कम थे वहाँ पे, उनके ख़िलाफ़ कितना प्रोपेगेंडा किया गया कुछ सालों तक। अभी हालात ऐसे हो गए हैं कि लोग जब अपने ज़रूरियात से गाफिल हो गए और इस चीज़ में लग गए, तो अभी हालात वहाँ पे क्या चल रहे हैं। तो अल्लाह पर अगर इंसान भरोसा रखेगा तो अल्लाह रास्ते निकालता है। होता क्या है कि हम जो है हर चीज़ पर भरोसा करते हैं सिवाय अल्लाह पर, और हम इस चीज़ को जो है कम समझते हैं। अल्लाह जब अल्लाह अबाबील के ज़रिए से अबरहा को ख़त्म कर सकता है, छोटे छोटे कंकर हैं, उनके ज़रिए से अल्लाह ने इतने बड़े लश्कर को ख़त्म कर दिया। ये एक बीमारी आ गई जिसको कोई नहीं जानता था, ऐसी बीमारी आ गई और एक बीमारी ने इंसानों को सबको परेशान कर दिया। अब ये नहीं कह सकते कि बीमारी ने किसने ईजाद किया है, क्यों ईजाद किया, लेकिन एक छोटी सी बीमारी जो है जिसका कोई इंतज़ार नहीं कर रहा था, कोई सोच नहीं सकता था कि ऐसी कोई बीमारी आ जाएगी इस वक्त, लेकिन आ गई। तो अगर ईमान हमारा अल्लाह पर मज़बूत होगा और हम अपने रास्ते पर साबित कदम रहेंगे, जो हमको करना चाहिए, जो हमारा वजीफ़ा है, उसको अंजाम देंगे सही तरीके से, तो जो भी मुश्किलात सामने आएंगे उसके लिए कोई ना कोई रास्ता अल्लाह हल निकालेगा हमारे सामने। और जहाँ तक अगर हमारे ताकत से बालातर कोई चीज़ हुई और हमारा तवक्कुल अल्लाह पर रहा, तो अल्लाह गैब से ही मदद करता है। जैसा कि चुनांचे अल्लाह ने जंग अहज़ाब में मदद किया था, अल्लाह ने जंग बद्र में मदद किया था, तो अल्लाह हर जगह मदद करता है। लेकिन जब मुसलमान ख़ुद ही आपस में एक दूसरे पे जो है इख्तलाफ़ रखेंगे, ख़ुद ही रसूल और ख़ुदा की बातों पर अमल नहीं करेंगे, तो जंगे खंदक नहीं जंगे ओहद की तरह हो जाएगा, जीती हुई जंग भी हार गए। दूसरी मुनासिबात में आते हैं अब हालात हाजरा में। फ़िलिस्तीन में देखिए फिर हालात तशद्दुद नाक हो गए हैं, लोगों के घर को जो है बुलडोज़र से ढाया जा रहा है। छोटी बच्ची कह रही कि मैं स्कूल गई थी, स्कूल से वापस आई हूँ तो मैंने देखा मेरा घर नहीं है, जिस खिलौने को मैं खेलती थी वो नहीं थे, सारे सामान ज़िंदगी बिखरे हुए थे। अब सोचिए एक बच्चे पर क्या असर पड़ेगा, जब स्कूल जा रही थी छोटी सी बच्ची तो घर सही व सालिम था, वापस आए तो वीराना है। अब ये सूरत हाल हमारे मुल्क में भी है, जो मुख्तलिफ़ नामों पर जो है आ करके जो मुसलमान हैं उनकी इमारतों को, उनके घरों को, उनकी दुकानों को जो है उजाड़ा जा रहा है, वीरान किया जा रहा है। अगर मुसलमान आपस में मुत्तहिद हो जाएं और कानून का सहारा लें, ख़ुद भी बेदार हो जाएं, दूसरे लोग को भी बेदार करें, ये ना सोचें कि ये दूसरों के साथ हो रहा है हमारे साथ नहीं होगा। अभी शायद बहुत से लोग बेदार हो गए कि किसी के साथ भी हो सकता है। तो ऐसे हालात में बैठ करके आपस में देखें क्या हल निकल सकता है, ऐसी कमेटियां बनाएं, ऐसे अफराद जो रसूख रखते हों, जानकार हों, उनके साथ मशवरा करें। जैसे कुरान ने कहा है
मशवरा करके देखें क्या हल निकलता है, उस पर कदम उठाएं। और जैसे जुमे में ऐसा ऐलान होता है, ऐसे जुमे में ऐलान किया जाए, ऐसे कमेटी बना करके ऐसे हल निकाला जाए जिसमें कहीं से भी कोई गैर कानूनी काम भी ना हो और हमारे मुश्किलात भी हल हो सकें। तो चारों तरफ पूरे हिंदुस्तान में बेहतरीन ज़रिया मिंबर है, इसके ज़रिए से फिर ऐलान किया जाए और उसी नहज पर जो है तमाम कम्युनिटी चले, तो बहुत से मुश्किलात जो है हल हो सकते हैं। लेकिन ये जमा होना, ये बैठना, इसकी देरी है। जिस दिन ये जमा हो जाएंगे, हम लोग मुत्तहिद हो जाएंगे, उसी दिन मुश्किलात हमारे हल होना शुरू हो जाएंगे। लेबनान में इलेक्शन होने वाला है। सैयद मुकावमत सैयद नसरुल्लाह ने जब फ़िलिस्तीन की तरफ से, इसराइल की तरफ से फ़िलिस्तीन के जो लीडर है हमास के, उनकी धमकी दी गई, तो हिज़्बुल्लाह ने भी अलर्ट कर दिया अपने तमाम, नसरुल्लाह ने तमाम अपने हिज़्बुल्लाह के अफराद को कि वो अलर्ट पर रहें। और इस वक्त जो है इलेक्शन होने वाला है लेबनान में, ज़ाहिर सी बात है जो बड़ी ताकतें हैं, इसराइल है, अमेरिका है, वो नहीं चाहती कि हिज़्बुल्लाह का जो है असर फैलता जाए पूरे लेबनान में, जबकि वो इस चीज़ को रोक नहीं सकते। लोगों के दिलों में जो है सैयद हसन नसरुल्लाह और हिज़्बुल्लाह जो है बसे हुए हैं, उनके खदमात हैं। उस वक्त हिज़्बुल्लाह ने लेबनान की मदद की जब लेबनान की हुकूमत बिल्कुल से पसपा हो चुकी थी, कोई उम्मीद नहीं थी। उस वक्त हिज़्बुल्लाह ने अपने तमाम इम्कानात को पूरे लेबनान के लिए, अवाम के लिए, हुकूमत के लिए उनके इख्तियार में दे दिया। इसके अलावा ख़ुद फ़िलिस्तीन में देखिए, अभी कुछ दिन पहले जो है एक सहाफ़ी लेडी को जो है स्नाइपर ने जो है सर में गोली मारी है। यानी इस कदर जा रहियत है कि वो नहीं चाहते कि ये पैगाम जो उनका चेहरा है, वो चेहरा जो मनफूर चेहरा है, मुतनफ़िर चेहरा है, वो लोगों तक पहुँचे, इसीलिए वो इस तरह से तशद्दुद जो है कर रहे हैं। ख़ुद हमारे हिंदुस्तान में भी देखिए, ये मीडिया और जो सही जर्नलिस्ट हैं उनके साथ भी जो है इस तरह से कहीं कहीं ज़्यादतियाँ हो रही हैं। बहरहाल जुल्म कहाँ तक जाएगा, वादा है अल्लाह का कि जुल्म ख़त्म होगा, जुल्म तो ख़त्म होगा, हम किस कदर जुल्म के सामने झुकेंगे ये देखना है। एक न एक दिन आएगा कि हमको, जैसा कि मैंने बताया, मौत आनी है। अब किस हालत में मौत आए हम, ज़िल्लत की हालत में मौत आए या इज़्ज़त की हालत में मौत आए? इमाम हुसैन तो कहते हैं कि ज़िल्लत की ज़िंदगी से इज़्ज़त की मौत बेहतर है। जब हम इमाम हुसैन के मानने वाले हैं तो हमको भी हमेशा इज़्ज़त वाली मौत ही की तलाश में होनी चाहिए। गुजरात में एक अर्ज़ी दिया है मछुआरे मुसलमानों ने, वहाँ के तशद्दुद जो उन पर हो रहा है, 600 लोग उसमें शामिल हैं, कि हम पर इस कदर जुल्म हो रहा है, हमारे पास सारे सनद मौजूद हैं, परमिशन मौजूद है मछली पकड़ने के लिए, तमाम तर चीज़ें हैं, लेकिन हुकूमत जो है तबईज़ के कायल है, हमको परमिशन नहीं देती है, हमारे साथ जुल्म ज़्यादती कर रही है, दूसरे जो अहले हुनूद हैं उनको तमाम सहूलियत फराहम कर रही है, लिहाजा इस कदर परेशान हो गए हैं कि वो अर्ज़ी दिया है सुप्रीम कोर्ट में कि हमको इजाज़त दी जाए कि हम लोग आत्महत्या और ख़ुदकुशी करें। इस तरह से जो है हालात वहाँ पर बने हुए हैं, तो लिहाजा हमको अपने दीगर मुसलमानों की फ़िक्र करनी चाहिए और अपने मुल्क के हालात भी देखना चाहिए। और ख़ुदा से यही दुआ है कि परवरदिगार ये जुल्म और जालिम जहाँ जहाँ हैं, हमारे मुल्क में, बिरून मुल्क में, तमाम जालिमों को नीस्तो नाबूद फरमा। परवरदिगारा इनको आपस में एक दूसरे के साथ जंग व जिदाल में मुलव्वस फरमा। परवरदिगारा मोमिन उमिनात जहाँ कहीं हैं, मज़लूमीन जहाँ कहीं हैं, उनकी जान व माल व इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा, मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमाए आलाम का साया हमारे सरों पर बाकी रख, रहबर व मराजे को तूल उम्र अता फरमा। परवरदिगारा जो मकरूज़ हों उनके कर्ज़ को अदा फरमा, जो बे औलाद हों उनको औलाद सालेह अता फरमा। परवरदिगारा जिनकी शादियों मुश्किलात हों उनकी मुश्किलात को हल फरमा, परचम इस्लाम को सरबुलंद, कुफ्र व निफाक के परचम को सरनगूं फरमा, इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको उनके नासिर व आवान में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.